हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। गाइस, सैमसंग यहाँ पे लॉन्च कर चुका है अपने गैलेक्सी M सीरीज़ का ये स्मार्टफोन, जो कि है ये सैमसंग गैलेक्सी M31। तो गाइस, सैमसंग इसे बोलता है मेगा मॉन्स्टर। तो गाइस, आज हम इसी गैलेक्सी M31 को करते हैं अनबॉक्स, देखते हैं कैसा है ये फ़ोन, क्या है स्पेसिफिकेशंस और प्राइस क्या है इसी गैलेक्सी M31 का। माय नेम इज़ ललित डबास एंड यू आर वॉचिंग। सो गाइज़, ये है हमारे पास में सैमसंग गैलेक्सी M सीरीज़ का ये स्मार्टफोन, गैलेक्सी M31 का ये बॉक्स टिपिकल सैमसंग स्टाइलिंग में, जहाँ पे फ्रंट में काफ़ी कलरफुल एलिमेंट देखने को मिल जाते हैं इस फ़ोन की स्क्रीन पे, और साइड में है ब्रांडिंग गैलेक्सी M31 की। और यहाँ पे गाइज़ ये है हमारे पास में इसी का ओशन ब्लू कलर वेरिएंट, जो कि आता है 6GB रैम 64GB की स्टोरेज के साथ में। बाकी बॉक्स पे जो प्राइस लिखा है वो है 18,999 रुपीज़, लेकिन ये इसका सही प्राइस नहीं है। मैं आपको बताऊंगा वीडियो में आगे कि इसका प्राइस क्या है। आप इस वीडियो को जल्दी से लाइक एंड शेयर कर दीजिए और मैं करता हूँ इसको ओपन। यहाँ पे लिड के ठीक नीचे है ये सेक्शन जहाँ पे है सैमसंग की ब्रांडिंग। यहाँ पे है ये सिम ट्रे इजेक्टर टूल और फिर है यूज़र गाइड। यहाँ पे है गाइज नीचे रखा हुआ ओशन ब्लू कलर में आने वाला ये गैलेक्सी M31 स्मार्टफोन। अभी रखते हैं इसे साइड में और देखते हैं नीचे बॉक्स में और क्या है। तो यहाँ है ये सैमसंग की तरफ से आने वाला फास्ट चार्जिंग अडेप्टर 15 वॉट्स का, और फिर है ये USB A to C केबल। तो यहाँ मैं जल्दी से हटाता हूँ प्रोटेक्शन को और बात करते हैं फ़ोन के बारे में। तो जो इसका कलर है ओशन ब्लू, काफ़ी इंटरेस्टिंग सा लग रहा है। तो गाइस, करते हैं इसको बूट और बात करते हैं इसी के फिजिकल ओवरव्यू के बारे में। फ़ोन के राइट साइड में है पावर लॉक अनलॉक बटन और इसके ठीक ऊपर है वॉल्यूम रॉकर। ऊपर की साइड में है सेकेंडरी माइक्रोफोन और लेफ़्ट साइड में है ये सिम ट्रे जो आता है ट्रिपल स्लॉट के साथ में, और नीचे की तरफ है हेडफोन जैक, USB-C पोर्ट, प्राइमरी माइक्रोफोन और स्पीकर प्लेट। तो अगर मैं आपसे बात करता हूँ फ़ोन में पीछे की तरफ इस डिज़ाइन की, तो ये बना है पॉलीकार्बोनेट से, और जो फिनिश है वो काफ़ी अच्छी लग रही है, और जो इसकी क्वालिटी है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग सी लग रही है। और ये आता है कम्प्लीटली इसी ब्लू कलर के साथ में, जहाँ पे एक और कलर ऑप्शन अवेलेबल है जो कि है ब्लैक। आप अपनी चॉइस के हिसाब से चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे जो इसकी ख़ास बात है कि ये आता है 64 मेगापिक्सल के क्वाड रेयर कैमरा के साथ में, जहाँ पे जो 64 मेगापिक्सल का ये है मेन कैमरा। उसके बाद आता है 8 मेगापिक्सल का कैमरा अल्ट्रा वाइड एंगल शॉट्स के लिए। फिर है कैमरा 5 मेगापिक्सल का मैक्रो पिक्स के लिए। फिर है एक और 5 मेगापिक्सल का कैमरा डेप्थ के लिए। यहाँ पे लिखा है 64 मेगापिक्सल, साइड में है LED फ्लैश, और फिर है ये रेयर माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर, और नीचे की तरफ है सैमसंग की ब्रांडिंग। गाइस, मैं आपसे बात करता हूँ सामने की तरफ, तो ये आता है 6.4 इंचेस के सुपर एमोलेड इन्फिनिटी U डिस्प्ले के साथ में, जहाँ पे ये एक फुल HD+ डिस्प्ले है। और स्क्रीन क्वालिटी तो आप जानते ही हैं, सैमसंग के सुपर एमोलेड स्क्रीन की बहुत अच्छी होती है, और इसके ऊपर लगी है प्रोटेक्शन कॉर्नरिंग गोरिल्ला ग्लास 3 की। वेल गाइज, यहाँ पे जो ये इन्फिनिटी U डिज़ाइन है, यहीं पे लगा है 32 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग सेल्फी कैमरा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो यहाँ पे हम चलते हैं सेटिंग्स में और देखते हैं कुछ और डिटेल्स के बारे में। तो फिलहाल यहाँ पे चलता है One UI वर्जन 2 पे, जो कि बेस्ड है लेटेस्ट एंड्रॉयड 10 पे, और यहाँ पे लगा है Exynos 9611 2.3 GHz पे काम करने वाला ऑक्टा-कोर प्रोसेसर माली G72 MP3 GPU के साथ में, जो कि बना है 10 नैनोमीटर्स पे। तो जो गेमिंग परफॉर्मेंस है वो आपको काफ़ी अच्छी मिलने वाली है। और यहाँ पे हमारे पास में 6GB रैम, जो कि है LPDDR4X रैम, और स्टोरेज होने वाली है 64 या 128GB की। तो आगे आपसे बात करते हैं बैटरी के बारे में। तो इसमें है 6000 mAh की मेगा बैटरी, मतलब जो परफॉर्मेंस है डेफिनेटली काफ़ी अच्छी मिलने वाली है इस स्मार्टफोन की, मतलब काफ़ी लंबी चलने वाली है। इसके अलावा काफ़ी सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं जो कि आप जानते हैं आपको मिल जाते हैं सैमसंग के फ़ोन्स में, डार्क मोड वगैरह है। अब अगर मैं आपसे बात करता हूँ इस फ़ोन के कैमरा के बारे में, यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, चाहे आप बात करें पिक्स की, वीडियोस की, सेल्फी वगैरह की। इनफैक्ट यहाँ पे जो वीडियो है वो आप फ्रंट और रेयर दोनों ही कैमरा से
4K में रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो व्लॉगिंग के लिए ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन होगा, जहाँ पे अगेन सुपर स्टेडी वीडियो वगैरह का ऑप्शन भी अवेलेबल है। फ़िलहाल आप जो स्क्रीन पे पिक्स देख रहे हैं वो मैंने इसी फ़ोन से क्लिक की हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कैसी हैं पिक्स। मुझे खैर फर्स्ट लुक में काफ़ी अच्छी लगी। और यहाँ पे वाइड एंगल पिक्स हैं, नॉर्मल है, मैक्रोज हैं। आप देख के बताइए कि आपका क्या है कहना इसी फ़ोन के कैमरा के बारे में नीचे कमेंट करते हुए। अगर मैं आपसे बात करता हूँ बायोमेट्रिक सिक्योरिटी की, जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है वो काफ़ी अच्छे से काम करता है, फ़ोन के लगा है बैक साइड में। और जो फेस अनलॉक है वो भी काफ़ी अच्छे से काम करता है, फ़ोन को अनलॉक कर पाएंगे बिना किसी प्रॉब्लम के। तो ये थी स्टोरी इसी सैमसंग गैलेक्सी M31 स्मार्टफोन की। यहाँ पे जो मेन हाईलाइट है वो है इसका 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा, उसके बाद 6000 mAh की बड़ी बैटरी और सैमसंग की तरफ से आने वाला एक सुपर एमोलेड इन्फिनिटी यू डिस्प्ले, जो कि काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस देगा। और इनफैक्ट जो प्रोसेसर है वो है Exynos 9611 ऑक्टा कोर। अब यहाँ गाइज मैं आपसे बात करता हूँ इसके प्राइस के बारे में। तो जो इसका 6GB रैम 64GB स्टोरेज वेरिएंट है वो मिलने वाला है 18,490 का, और जो इसका 6GB रैम 128GB स्टोरेज वेरिएंट है वो मिलने वाला है 19,900 का। तो आप मुझे बताइए कि ये सैमसंग गैलेक्सी M31 स्मार्टफोन कैसा लगा और ये वीडियो कैसी लगी, नीचे कमेंट करते हुए। That's it for today. Thanks for watching. I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा. If you have any suggestions, comment down below. अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक एंड शेयर नहीं किया है तो लाइक एंड शेयर दिस वीडियो, and also don't forget to subscribe my channel. Stay home and stay safe.